डेजर्ट ईगल को आखिर सबसे खतरनाक पिस्टल क्यों माना गया, आइए जानते हैं। दोस्तों, इस पिस्टल को 1983 में इजराइल मिलिट्री इंडस्ट्री द्वारा बनाया गया था। दरअसल यह 10 इंच लंबे बैरल वाला सेल्फ रिलोडिंग गैस ऑपरेटेड पिस्टल है और इसकी रेंज 200 मीटर तक होती है। डेजर्ट ईगल में यूज होने वाली गोलियां बुलेट्स की सबसे खतरनाक सेगमेंट की होती है, जिसको 50 एक्शन एक्सप्रेस कार्ट्रिज भी कहा जाता है। इसकी गोली जिस इंसान को लगती है वह खर्च हो जाता है। इस पिस्टल को चलाना बहुत कठिन होता है। इसे वेल ट्रेन मिलिट्री और प्रोफेशनल्स ही यूज करते हैं। शायद यही कारण है जिससे यह दुनिया की बेस्ट पिस्टल्स की लिस्ट में आता है।